गर्मी से बेहाल दादी हाथ में पंखा झलती रहती हैं, लेकिन पसीना रुकता ही नहीं। दादी की पोती पंखा झाड़ झाड़ कर तेज करने की कोशिश करती है, फिर भी दादी कहती हैं, अरे रे, आग बरस रही है। पोती फटाफट आइसक्रीम ले आती हैं। दादी खाती हैं, लेकिन गर्मी कम नहीं होती। तभी दादी का तोता उड़कर आता है और अपने छोटे से पंखे से ठंडी हवा करने लगता है। फिर अचानक बादल गरजते हैं और बारिश शुरू हो जाती है। दादी हंसकर बोलती हैं, वाह, तोते और बारिश ने मिलकर मेरी तपस्या पूरी कर दी।